सो हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल नर्सिंग मैजिक। आप सबका बहुत ही ज़्यादा स्वागत है। आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो मेनली बच्चों को समझ में जल्दी नहीं आता है। हम लोग मेनली हार्ट के बारे में बात करेंगे और हार्ट में कैसे ब्लड सर्कुलेशन होता है उस प्रोसेस को हम लोग देखेंगे। ठीक है, आज आप लोग ध्यान दीजिएगा। आप लोग को जो भी डाउट होगा आप लोग ज़रूर कमेंट करिएगा। और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत छोटा सा टॉपिक है, ज़्यादा समय नहीं लेते हम लोग स्टार्ट करेंगे। बच्चों ये देख लो, आप लोग हार्ट का डायग्राम है। ठीक है, आप लोग ने वैसे बनाया होगा फर्स्ट ईयर में, तो ये आपका हार्ट का डायग्राम है। ये सारे पार्ट्स हैं आपके हार्ट के। मैं एक एक हार्ट के पार्ट्स को बताऊंगी। सबसे पहला आपका सुपीरियर वेना कावा, ये वाली जो नली है वो आपकी सुपीरियर वेना कावा है। और ये क्या है? इंफीरियर वेना कावा है। ठीक है, उसके बाद में आपका ये है राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल। ठीक है, राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में यहाँ पे एक गेट होता है। ठीक, जी वॉल्व बोल सकते हैं, जिसको हम लोग ट्राइकस्पिड वॉल्व भी कहते हैं। ठीक है, और लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में भी यहाँ पे एक गेट होता है। इस गेट को हम लोग क्या कहते हैं? बाइकस्पिड वॉल्व या फिर मिट्रल वॉल्व भी इसको हम लोग कहते हैं। ठीक है, दो नाम है। फिर ये आपका आ गया, ये वाला जो वाई शेप का आपको दिखाई दे रहा है ना, वाई शेप का है कुछ, ये आपका पल्मनरी आर्टरी है, जो कि पल्मनरी आर्टरी, और पल्मनरी आर्टरी के यहाँ के स्टार्टिंग में एक वॉल्व होता है जिसको हम लोग बोलते हैं पल्मनरी वॉल्व। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है आपका ये वाला जो दिख रहा है, ऐसे शेप में दिख रहा है, ये तीन ऐसे दिख रहा है आपका, ये आपका है अरोटा, जो आपका ग्रेटेस्ट ब्लड वेसल है। ठीक है, ग्रेटेस्ट ब्लड वेसल अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप बोलोगे अरोटा। ये अरोटा है, और अरोटा के भी ओपनिंग, जो यहाँ वाली ओपनिंग है, यहाँ पे एक वॉल्व होता है जिसको हम लोग अरोटिक वॉल्व कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे दो नली आपको दिखाई दे रही होंगी, ये क्या है? आपकी पल्मनरी वेन्स है। ये पल्मनरी आर्टरी है और ये पल्मनरी वेन्स है, जो कि आपके लेफ्ट एट्रियम में ओपन होते हैं, और ये चार होते हैं। ठीक है, दो दिखाई दे रहे हैं, दो एंटीरियर आगे की तरफ होते हैं और दो पोस्टीरियर पीछे की तरफ होते हैं। ठीक है, ये आपका एनाटॉमी है हार्ट का। सो आई होप आप लोग को एनाटॉमी पूरी तरीके से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अब हम लोग सर्कुलेशन के बारे में देखेंगे, जैसे ब्लड आपके हार्ट में कैसे आता है और कैसे आपके हार्ट से बाहर निकलता है और आपकी पूरी बॉडी में कैसे ब्लड जाता है। ठीक है, सबसे पहले देख लेते हैं, जैसे मैंने बताया था, ये आपका सुपीरियर वेना कावा है ना, ऊपर की तरफ है इसलिए सुपीरियर नाम दिया गया है। सुपीरियर वेना कावा क्या करता है? आपकी बॉडी के जो ऊपरी पार्ट होते हैं, जैसे आपका हाथ है, नेक है, फेस एरिया से जो ब्लड होता है, और ऊपर का दोनों हाथ आपके जो भी आ जाते हैं, अपर एक्सट्रीमिटीज जिसको हम लोग बोल सकते हैं, वो सारी जगह से ब्लड कौन लाता है? सुपीरियर वेना कावा। ठीक है, और आपके पैर हो गए, हिप एरिया हो गया सारा, आपका एब्डोमेन, स्टमक, उस एरिया से ब्लड कौन लाता है? इन्फीरियर, नीचे है इसलिए इन्फीरियर वेना कावा आपको दिखाई दे रहा होगा। ये दोनों क्या करते हैं? सुपीरियर वेना कावा और इन्फीरियर वेना कावा क्या करते हैं? ब्लड लेके आते हैं आपके राइट एट्रियम में, पीछे से खुलता है। ठीक है, यहाँ पे एक ओपनिंग होता है, यहाँ पे आपका ब्लड आ गया राइट एट्रियम में। राइट एट्रियम के बाद ब्लड कहाँ जाता है आपका? कौन सा ब्लड होगा? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ऐसा ब्लड जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा बहुत ज़्यादा कम हो गई। और आप लोग को जैसे पता है कि हमें सांस लेने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? आपके ब्लड में ऑक्सीजन होना चाहिए, उसको हम लोग ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं। बट ये दोनों जो नली है आपकी, सुपीरियर वेना कावा और इन्फीरियर वेना कावा, ये कौन सा ब्लड लेके आएगी? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ऐसा ब्लड जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा बहुत ज़्यादा कम होगी। ठीक है, राइट एट्रियम से ब्लड कहाँ जाएगा? यहाँ पे मैंने बताया था ट्राइकस्पिड वॉल्व यानी गेट होगा, ट्राइकस्पिड वॉल्व से आपका कहाँ जाएगा? राइट वेंट्रिकल में आपका ब्लड जाएगा। ठीक है, राइट वेंट्रिकल से मैंने एरो भी बनाया हुआ है, देखिए राइट वेंट्रिकल से आपका ब्लड कहाँ जाएगा? ऐसे जाके यहाँ पे आएगा। यहाँ पे क्या था? हमारा पल्मनरी वॉल्व था। ठीक है, पल्मनरी वॉल्व जो गेट था यहाँ का, पल्मनरी वॉल्व को ओपन करके फिर कहाँ जाएगा आपका ब्लड? जाएगा पल्मनरी आर्टरी में, आपका ब्लड जाएगा, एक इस तरफ और एक इस तरफ। ये वाला साइड लेफ्ट है, इसीलिए ये वाला जो नली आपका कहाँ जाएगा? लेफ्ट लंग्स, आपके लंग्स के लेफ्ट साइड में जाएगा, और ये वाला राइट साइड के लंग्स में जाएगा। ठीक है, ठीक है बच्चों, जो ब्लड है आपका, जो लेफ्ट साइड वाला पल्मनरी आर्टरी है, वो ये वाली जो आर्टरी है वो क्या करेगी? आपके लेफ्ट साइड वाले लंग्स में लेके जाएगी ब्लड को, और क्या करेगी? लंग्स में क्या होगा? ऑक्सीजन का एक्सचेंज होगा, O2 का एक्सचेंज होगा, और जो आपका ब्लड था डीऑक्सीजनेटेड वो क्या हो जाएगा? ऑक्सीजनेटेड हो जाएगा। ठीक है, मतलब क्या होगा? जो ब्लड जाएगा वो क्या हो जाएगा? उसमें ढेर सारा ऑक्सीजन क्या करेगा? लंग्स क्या करेगा? उसमें ढेर सारा ऑक्सीजन डाल देगा, मतलब एक्सचेंज कर देगा, और कार्बन डाइऑक्साइड जो उसके अंदर था वो सारा ले लेगा। सेम ऐसे ही ये वाला ब्लड जो है यहाँ से राइट पल्मनरी आर्टरी, ये पल्मनरी आर्टरी से राइट वाले लंग्स में जाएगा, और यहाँ भी सेम प्रोसेस होगा बच्चों। उसके बाद में क्या होगा? लंग्स से वापस जो ब्लड आएगा वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा, और वो किसके थ्रू आएगा? अब यहाँ से ऐसे पीछे से आएगा, और यहाँ पे मैंने बताया था पल्मनरी, क्या था? पल्मनरी वेन्स। ठीक है, पल्मनरी वेन्स के द्वारा आपका ब्लड जो है वापस आपके हार्ट में वापस आ रहा है, और पीछे चार, जैसे मैंने बताया था, दो एंटीरियर और दो पोस्टीरियर होते हैं, और ब्लड आपका कहाँ पे आएगा? मेनली लेफ्ट एट्रियम में आएगा। ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा है? लेफ्ट एट्रियम में आपका ब्लड आएगा, और यहाँ पे एक वॉल्व था जिसका नाम था, क्या नाम था? आप लोग कमेंट करके बताइएगा। बाइकस्पिड वॉल्व, और इसका दूसरा नाम मैंने बताया है वीडियो में, आप लोग जरूर बताइएगा। ठीक है, उसके बाद में ब्लड कहाँ जाएगा? आपका लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा। इस वेंट्रिकल को सबसे ज़्यादा काम करना पड़ता है। ठीक है, क्योंकि इसको ब्लड को पंप करना रहता है।
कहाँ से आया, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड आया। लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड आपका कहाँ जाएगा, यहाँ देख रहे हो ऐसे जाएगा, यहाँ पे अरोटिक वॉल्व होगा और फिर ब्लड आपका जो है वो अरोटा में जाएगा। और यहाँ से ये जो 3 नलियाँ दिख रही है ना, यहाँ से आपके पूरी बॉडी में ब्लड वापस से ट्रांसपोर्ट होगा। कुछ ब्लड ऊपर की तरफ जाएगा और कुछ ब्लड आपके लोअर बॉडी पार्ट्स पे जाएगा और फिर ये साइकिल ऐसे ही कंटिन्यू चलता रहेगा। ठीक है, इसको हम लोग कंप्लीट कार्डियक साइकिल कहते हैं, जो आपका कितने मिनट का होता है, 0.8 सेकेंड। मतलब 0.8 सेकेंड में आपके बॉडी में इतने चेंजेस होते हैं। ब्लड बॉडी में, ब्लड आपके हार्ट में वापस आता है, डीऑक्सीजनेटेड से ऑक्सीजनेटेड बनता है और फिर ऑक्सीजनेटेड से पूरी बॉडी में तो कोई सोच सकता है कि 0.8 सेकेंड में बॉडी में ब्लड आ रहा, मतलब हार्ट में ब्लड आता है, इतना ट्रांसपोर्टेशन होता है पल्मोनरी इसकी तरफ, आर्टरी की तरफ जाता है, उसके बाद में चेंज होकर ऑक्सीजनेटेड होकर पल्मोनरी वेन से आपकी बॉडी में वापस आता है, फिर आके लेफ्ट वेंट्रिकल से जाके फिर से आयोटा में जाके बॉडी के अंदर वापस आता है। ये आपके पूरी बॉडी का हार्ट सर्कुलेशन है। ठीक है, अब एक कॉमन क्वेश्चन है, जब हम लोग हार्ट साउंड किससे लेते हैं, कौन से इंस्ट्रूमेंट से लेते हैं, स्टेथोस्कोप से, आला। ठीक है, डॉक्टरों को आप लोगों ने देखा होगा स्टेथोस्कोप लगाते हुए। तो स्टेथोस्कोप अगर आपने कभी यूज़ किया होगा, हार्ट के पास हम लोग यूज़ करते हैं, तो हार्ट के पास आप लगाते हैं जहाँ पे आपका हार्ट होता है। ठीक है, मीडियस स्टर्नम के पास में, तो आपको एक साउंड सुनाई देता होगा ना, लब डब लब डब। अब क्वेश्चन बनता है कि लब डब साउंड किस चीज़ का सुनाई देता है, आप बताइए। अब मैं बताती हूँ आपको। जैसे मैंने बताया था, यहाँ पे ट्राइकस्पिड वॉल्व था और यहाँ पे बाइकस्पिड वॉल्व था और यहाँ पे पल्मोनरी और यहाँ पे अरोटिक वॉल्व था। ठीक है, तो जो लब साउंड होता है, जो पहला साउंड होता है लब साउंड, वो कब आता है, जब आपका जब आपका ट्राइकस्पिड वॉल्व और बाइकस्पिड वॉल्व दोनों एक साथ में बंद होता है, तो उस साउंड, वहाँ पे एक साउंड आता है लब, आपका फर्स्ट साउंड है हार्ट का। ठीक है, सेकंड साउंड आपका है जब आपका अरोटिक वॉल्व, जो अरोटिक वॉल्व है वो और पल्मोनरी वॉल्व जो है वो साथ में बंद होता है, तो डब साउंड आता है। ठीक है बच्चों, तो कोई अगर पूछे लब डब साउंड कब आता है, तो लब वाला साउंड कब आता है, LUB। ठीक है, लब साउंड कब आता है, जब दोनों आपके ट्राइकस्पिड वॉल्व और बाइकस्पिड वॉल्व साथ में बंद होते हैं तब आता है, और पल्मोनरी और अरोटिक वॉल्व जब बंद होते हैं तो हमारा लब साउंड आता है। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, और इसके बाद हम लोग ढेर सारे ऐसे ही डिजीज़ को देखते रहेंगे, डिजीज़ कंडीशन और एनाटॉमी को। वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा। आप लोग पूरी वीडियो को ज़रूर देखा करिए। ठीक है बच्चों।